अरे चाय तो पी के जाओ। अरे प्रीति बहुत ज्यादा लेट हो रहा है, सॉरी यार। हाय सूरज जी। हाय प्रोसन जी। बहुत ज्यादा जल्दी में लग रहे हो। अरे नहीं, आपके लिए तो टाइम है, बोलिए ना। हाँ, अब तुम्हें लेट नहीं हो रहा। अरे जा रहा हूँ ना। निकलो जल्दी यहाँ से। हाँ। और चमक चलो। क्या है बे? कभी लड़की नहीं देखी? नाम क्या है तेरा? जी मैडम, सूरज। और आपका? मैं बिजली रानी। तो गिरा दो। अरे नहीं मैडम जी, मुझे ऑफिस के लिए लेट हो रहा है, फिर कभी बिजली गिराना। ठीक है, बाय। अरे सुन तो ले। अरे कहाँ ना, फिर कभी गिराना।